إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں صحیح ابن حبان صحیح ابن خزیمہ اور سنن ابن ماجہ وغیرہ کی روایت میں ہے حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وذکرت له امرأة اخطبها فقال اذهب فانظر الیہا فإنه اجدر ان يؤدم بینکما قال فأتیت امرأة من الانصار فخطبتها الى ابویها واخبرتهما بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فكأنهما كرها ذلك فسمعت ذلك المرأة وهي في خدرها فقالت ان كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرك ان تنظر فانظر وإلا فإنی انشدك كأنها عزمت ذلك عليه قال فنظرت إليها فتزوجتها فذكر من موافقتها رواه ابن ماجہ حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول میں ایک عورت کو نکاح کا پیغام دینا چاہتا ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذهب فانظر الیہا جا پہلے تو اس عورت کو اس لڑکی کو دیکھ لے فَإِنَّهُ أَجْدَرُ أَن يُعْدَمَ بَيْنَكُمَا کیونکہ تمہارا یہ دیکھنا جب تمہارا رشتہ ہوگا جب تم شادی کے بندھن میں بندھ جاؤ گے تو تمہاری محبت بڑی پائیدار ہوگی تمہارے رشتے کے اندر مٹھاس برقرار رہے گی قال وہ کہتے ہیں فَأَتَيْتُ امْرَأَةً مِنَ الْأَنصَارِ میں اس انصاری کے گھر آیا جس کی لڑکی کو مجھے پیغام نکاح دینا تھا اور آ کر کے میں نے کیا کیا فخطبتها الى ابویها میں نے اس لڑکی کے والدین کو نکاح کا پیغام دیا واخبرتهما بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور نکاح کا پیغام دینے کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کا بھی ذکر کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جا کر کے اس میں تمہاری لڑکی کو دیکھ لوں لہذا تم مجھے اپنی لڑکی کو دکھا دو
فَكَأَنَّهُمَا كَرِهَ ذَلِكَ, اس لڑکی کے والدین کے چہرے پر ناگواری کے آثار ظاہر ہونے لگے. انہوں نے اس بات کو بہت بڑی بات سمجھی کہ کیسے ایک اجنبی مرد میری لڑکی کو, میری بیوی بیٹی کو جو پردہ نشین ہے کیسے دیکھ سکتا ہے. فَكَأَنَّهُمَا كَرِهَ ذَلِكَ, یہ غیرت ہے صحابہ کرام کی. آج اسی غیرت کا فقدان ہے ہمارے سماج کے اندر, ہمارے معاشرے کے اندر. آج ہماری بہن بیٹیاں سڑکوں میں, پارکوں میں, ہوٹلوں میں جا رہی ہیں اور ماں باپ اس پر خاموش تماشائی بنے رہتے ہیں, اس پر نکیر نہیں کرتے. ایک اجنبی مرد, ایک صحابی رسول, نبی نے انہیں حکم دیا ہے کہ جا کر کے تم انہیں دیکھ لو, تم ان سے شادی کرنا چاہ رہے ہو, نکاح کا پیغام دینا چاہ رہے ہو, جا کر کے پہلے انہیں دیکھ لو. اور ان لڑکی, اس لڑکی کے والدین کے چہرے پر ناگواری کے اثر ظاہر ہو رہے ہیں. فَكَأَنَّهُمَا كَرِهَ ذَلِكَ, لڑکی کے والدین خاموش ہیں, کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں. فَسَمِعَ ذَلِكَ الْمَرْأَةُ وَهِيَ فِي خِدْرِهَا, اس لڑکی, وہ لڑکی ان باتوں کو پردے کے پیچھے سے سن رہی تھی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر گھر کے اندر لڑکی یا لڑکے کی شادی کی بات چیت چل رہی ہو تو لڑکی اس بات کو سن سکتی ہے, اور صرف سن ہی نہیں بلکہ اس پر اپنی رائے دے سکتی ہے, اپنا فیصلہ سنا سکتی ہے. فَسَمِعَ ذَلِكَ الْمَرْأَةُ وَهِيَ فِي خِدْرِهَا, اس لڑکی نے جب اس بات کو سنا اور جب یہ دیکھا کہ میرے ماں باپ خاموش ہیں, کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں, وہ لڑکی پردے کے پیچھے سے بول رہی ہے, ان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرک ان تنظر فانظر, کہ اگر میرے رسول نے تجھے, مجھے دیکھنے کا حکم دیا ہے تو آ مجھے دیکھ لے. دیکھ رہے ہیں, غیور ماں باپ کی غیرت مند لڑکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر, آپ کے قول پر کیسے مر مٹ رہی ہے کہ اگر میرے رسول نے تجھے حکم دیا ہے مجھے دیکھنے کے لیے تو آ مجھے دیکھ لے. وَإِلَّا فَإِنِّي أَنشُدُكَ, اور اگر میرے رسول نے تجھے, مجھے دیکھنے کے لیے نہیں کہا ہے تو میں تجھے اللہ کی قسم دیتی ہوں مجھے دیکھنا مت. یہ غیرت مند ماں باپ کی, غیرت مند لڑکی کا جواب ہے. کانہا عزم ذالک علی, گویا کہ ایک اجنبی مرد کے سامنے بے حجاب ہونا اس نے بہت بڑی بات سمجھی. کانہا عزم ذالک علی, راوی کہتے ہیں فنظرت الیہا, میں اس لڑکی کو میں نے دیکھا, فتزوجتها, وہ لڑکی مجھے پسند آ گئی اور میں نے اس سے شادی کر لی. وذکر من موافقتها, اور شادی کرنے کے بعد ہمارے رشتے میں, ہماری جو ہے زندگی میں بڑی موافقت رہی, بڑی محبت, بڑا پیار رہا. اس پوری حدیث میں آپ ذرا اندازہ لگائیے, ایک صحابی نکاح کرنا چاہ رہے ہیں, نکاح کے لیے نبی سے انہوں نے مشورہ کیا, نبی نے کہا کہ جا کر کے دیکھ لو, دیکھا پسند آ گئی, شادی ہو گئی. کسی طرح کی کوئی رسم و رواج کا ذکر نہیں ہے, کسی طرح کے کسی کوئی خرچ کا ذکر نہیں ہے. آج ہماری شادیاں کیسے ہو رہی ہیں, پہلے شادی کس طرح ہونی چاہیے, کتنی سادگی کے ساتھ اور کتنی آسانی کے ساتھ ہونی چاہیے, اس کی ایک اور جھلک میں آپ کو دکھلا دوں. صحیح بخاری کی روایت میں ہے, حضرت سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئی, آ کر کے کہنے لگے اللہ کے رسول انی وہبت لک من نفسی, اللہ کے رسول میں اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبا کرتی ہوں, میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کرتی ہوں, آپ مجھے اپنی بیوی بنا لیں, اپنی ازواج میں سے ایک زوجہ بنا لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو اوپر سے نیچے تک دیکھا, نظریں جھکا لی, خاموش ہو گئے, کوئی جواب نہیں دیا. کچھ دیر تک خاموش رہے. ایک نوجوان صحابی جو نہایت ہی غریب, اور اتنے غریب کہ ان کی غربت کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے, وہ کھڑے ہو گئے, کہا اللہ کے رسول زوجنی ہے ان لم تکن لک بها حاجة, اے اللہ کے رسول اگر اس عورت سے نکاح کرنے کی چاہت اور رغبت اگر آپ کو نہیں ہے تو اس عورت سے میری شادی کرا دیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا تاخیر کہا تمہارے پاس کچھ ہے مہر میں دینے کے لیے, اس عورت کو کچھ مہر دینے کے لیے کچھ تمہارے پاس ہے؟
वो सहाबी कहने लगे अल्लाह के रसूल मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है सिवाय इसके जो ये चादर मैंने ओढ़ रखी है, इस चादर के अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है। आप गुर्बत का अंदाजा लगाइए, आज नौजवानों के पास क्या नहीं है। सहाबी रसूल को देखें, जो चादर उन्होंने ओढ़ रखी है उसके अलावा उनके पास कुछ नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ अपने घर में तलाश करो, ढूंढो, हो सकता है कुछ मिल जाए। वलौ खातमन मिन हदीद, लोहे की एक अंगूठी ही क्यों ना हो, उसे ढूंढ करके लेकर के आओ। लोहा कितना कैसा होता है, कितना सस्ता होता है, आज के जमाने में 60-65 रुपए किलो लोहा मिलता है, उसकी एक अंगूठी 5-6 ग्राम की 4-5 रुपए के बकदर होगी, मुश्किल। आप अंदाजा कर सकते हैं शादी का कितनी सादगी, कितनी आसानी से हो रही है। और वो सहाबी अपने घर जा रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, और उनको लोहे की अंगूठी तक नहीं मिल रही है। खाली हाथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और कहा, अल्लाह के रसूल मुझे कुछ नहीं मिला। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि जाओ मेहनत करो, कमाओ, जब कुछ देने के लिए हो जाएगा तो आना, तब मैं तुम्हारी शादी करा दूंगा। नहीं, इसलिए कि आप जानते थे कि शादी ये फितरत है, इस सहाबी को शादी करने की जरूरत पड़ गई है। अगर इसकी वक्त पर शादी नहीं की गई तो ये गलत राहों पर, गलत रास्तों पर निकल पड़ेगा। आपने फरमाया अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, ये बताओ तुम्हें कुछ कुरान याद है। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मुझे फला फला सूरतें याद हैं। कहा इन तलिक बिहा फकत ज़वजतु कहा बिमा माक मिन अल कुरान, जाओ इस औरत को लेकर के जाओ, मैंने तुम्हें कुरान की उन सूरतों के बदले जो तुम्हें याद हैं उनके बदले मैंने तुम्हारा निकाह इससे कर दिया है, जाओ उन सूरतों को तुम इस औरत को याद करा देना। आप सोचिए जरा कितनी सादगी के साथ। आपने ये नहीं देखा कि तुम कितना कमाते हो, तुम्हारी इनकम कितनी है, तुम्हारी सैलरी कितनी है, तुम्हारी जात क्या है, तुम्हारी तुम खान हो, पठान हो, अंसारी हो, क्या हो, कुछ नहीं पूछा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बस देखा कि नौजवान सहाबी हैं, मेरे पास आते जाते रहते हैं, इनको शादी की जरूरत पड़ गई है, शादी करा दिया आपने कुरान की चंद सूरतों के बदले। आज हम शादियां कैसे कर रहे हैं, जरा हम अपने गिरेबान में झांकें और देखें। मंगनी जो एक मसनून तरीका है, सुन्नत है मंगनी, मगर मंगनी के नाम पर हम बेजा रस्म और रिवाज की जंजीरों में जकड़े हुए हैं। जब तक लड़के वालों की तरफ से 25-30 लोग लड़की के यहां नहीं आएंगे मिठाइयां लेकर के, कपड़े लेकर के, अंगूठी लेकर के, रिश्ते को पक्का करने के लिए अंगूठी पहनाते पक्का। अरे तुम्हारे पक्का करने से कुछ नहीं होने वाला, अगर अल्लाह ने वो रिश्ता तुम्हारे मुकद्दर में नहीं लिखा होगा तो शादी होने के बाद भी, हजारों लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी वो रिश्ता तुम्हारी जिंदगी में अमन सुकून नहीं होगा, और फिर तलाक तीनों बता जाएगी। मंगनी ये बातचीत से होती है, पूरे खानदानों, पूरे रिश्तेदारों को लड़की वालों के यहां लेकर के जाने, ये कहां का रस्म है, ये कौन सी शरीयत है, कौन सा इस्लाम है। 25-30 लोग, 40 लोग लड़की के यहां जाते हैं मिठाइयां लेकर के, कपड़े लेकर के, अंगूठी लेकर के, फल फ्रूट लेकर के वहां जाते हैं, उस लड़की का भी खर्च होता है। लड़की वाले उनको खाना खिलाते हैं, उनकी मेहमान नवाजी करते हैं, और तोहफे में भी वो जब वो वापस आने लगते हैं तोहफे में भी उनको देते हैं, वही चीजें, वही मिठाइयां, वही फ्रूट, वही फल वापस करते हैं। और फिर लड़की वाले लड़के के यहां आते हैं, वो भी इसी तरह से बेजा इखराजात करते हैं। बताओ मंगनी जो एक सुन्नत और मसनून तरीका है कि लड़के वाला निकाह का पैगाम दे और लड़की वाला उसे मंजूर कर ले, बस इसके अलावा कोई और रस्म नहीं है, कोई और इस्लाम में कोई किसी और बात की इजाजत नहीं है। मगर आज रिश्ते को मंजूरी लेने के चक्कर में लाखों रुपए खर्च करते हैं। बताइए ये फजूल इसराफ और फजूल खर्ची नहीं है, जवाब दीजिए आप। इतने पैसे खर्च होते हैं मंगनी के नाम पर कि उससे कई गरीब लड़कियों की शादी हो सकती है। और फिर मंगनी हो गई, मंगनी के बाद तारीख फिक्स होती है, बाज जगहों पर तारीख फिक्स करने के लिए भी फंक्शन होते हैं, हॉल बुक किए जाते हैं, लड़की और लड़के वालों की तरफ से बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, दावतें होती हैं,
और फिर जब शादी का दिन करीब आता है तो दो तीन दिन पहले शादी से हल्दी और मेहंदी की भी रस्में होती हैं, उसमें भी तमाम तरह की औरतें खानदान की रिश्तेदारों की इकट्ठा होती हैं, डांस करती हैं, नाचती हैं, गाती हैं, बजाती हैं, फोटो और तस्वीर वीडियोग्राफी ये सब करती हैं। ये सब क्या है? इस्लाम है, इस्लाम का मजाक बना के रख दिया है। शादी होती है फिर कहते हो कि जिंदगी में अमन नहीं है, सुकून नहीं है, रिश्तेदारियों में वो मोहब्बत और प्यार नहीं है। आप शादी सादगी से करोगे शादी, उसमें रहमत है, उसमें बरकत है। और फिर मंगनी हो गई, तारीख पक्की हो गई, शादी का दिन भी आ गया, शादी की रात रब जगह जिसे कहते हैं उसमें दुनिया भर के खुराफात होते हैं, मर्दों जन का इख्तलात होता है और ऐसी ऐसी बातें मेरे कानों से टकराई है कि सुन करके रूह कांप जाती है। लड़के और लड़कियां नजरबाजी, ताक झांक और इश्क मौज की जैसे गलत और नाजेबा हरकत और काम करते रहते हैं, पर उसी रब जगह के दिन जिसे हम बहुत अच्छी रात समझते हैं, सुबह होती है, अब वो लड़का दूल्हा बन करके लड़की के यहां जाता है, अकेले नहीं जाता, अपने साथ 25, 50, 100, 200 लोगों को लेकर के जाता है। बताइए कोई सरकारी दावत है कि आप वहां जा रहे हैं और उस गरीब के ऊपर बोझ डाल रहे हैं? ये जिम्मे है बोझ, ये हमारा और आपका बनाया हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ शादी के लिए दो खर्चे बताए, एक मेहर का अदा करना और दूसरा वलीमा। इसके अलावा जितने भी अखराजात, जितने भी खर्चे हैं वो सब गैर शरई हैं, शरीयत के खिलाफ है। बताइए बारात के नाम पर, और बारात का इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई शादियां की, आपने अपनी बेटियों की शादियां की, सहाबे कराम ने शादियां की, पूरी इस्लामी तारीख में बारात का कोई तसव्वुर नहीं, कोई तसव्वुर नजर नहीं आता। हम कौन होते हैं लड़कियों के ऊपर बोझ डालने वाले, प्रेशर डालने वाले कि हम तुम्हारे पास इतने लोगों को लेकर के आएंगे? एक मासूम लड़की को लेने के लिए इतने सारे लोग, इतने सारे खर्चे, और फिर बारात भी पहुंचती है। बारात पहुंचने के बाद वो लड़की वाला खासतौर से बेंगलोर शहर में हॉल बुक होता है। हॉल बुक होने पर वहां पर लड़की वाले जो लड़के को, अपने दामाद को जो जहेज के सामान देते हैं, उन तमाम सामानों की नुमाइश होती है। सुई से लेकर के घर गृहस्थी की जितनी जरूरतें होती हैं सब वहां पर नुमाइश होती है, सबकी लिस्ट बनती है, और बनने के बाद उसको एक रिकॉर्ड रखा जाता है कि कल अगर तुम हमारी बेटी को परेशान करोगे तो ये लिस्ट मौजूद है, हम कंप्लेन करने के लिए तैयार हैं। ये जहेज एक नासूर है, एक लानत है, इसका शरीयत से, इस्लाम से कोई तसव्वुर नहीं है। नौजवानों, ऐ लोगों, अल्लाह ने तुम्हें मर्द बनाया है, तुम्हारी हैसियत क्या है कि तुम बेटी लड़की के घर वालों से जहेज मांगो? तुम्हें अपनी ताकत पर एतमाद और भरोसा नहीं है? अल्लाह ने फरमाया और रिजाल कौआमूना अला निसा, ऐ मर्दों तुम कौआम हो, तुम्हारी हैसियत एक कौआम की सी है, एक सरदार की सी है। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मर्दों को उनकी हैसियत, उनकी औकात, उनकी बिसात, उनकी शख्सियत और उनकी जिम्मेदारियों को वाज़ह किया है कि तुम्हारी हैसियत कौआम की सी है। तुम पर लाजिम है कि तुम मेहनत से कमाई करके हलाल रिस्क के जरिए अपने बीवी बच्चों के नाने नफका और उनकी परवरिश परदाद की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर फर्ज है। पैसे देना यह बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, शौहर को दौलत देना यह बीवी की जिम्मेदारी नहीं है, पैसे कमाना, बाजारों में जाना, फैक्ट्रियां संभालना, रिसेप्शन को संभालना, ये तमाम जिम्मेदारियां औरतों की नहीं बल्कि मर्दों की है। और रिजाल कौआमून अला निसा, लेकिन आज इसका माना बदल दिया गया है, इसके जुग्राफी उल्टे कर दिए गए, इसका तर्जमा उल्टा कर दिया गया है। जो लड़का शादी करता है उस पर लाजिम है कि वो जिस घर से अपनी बीवी को ला रहा है उसके बूढ़े मां बाप के गमगीन और दुखे दिल को कुछ सहारा करके आए,
इसीलिए इस्लाम ने उसके ऊपर महर का अदा करना जरूरी करार दिया है, बगैर महर के निकाह नहीं होता। मगर आज की ये डाकू और ये फकीर हैं जो बीवी के बाप से मुतालबा करते हैं कि हम तुम भिखारी हैं तुम्हारी दर के, हम तुम्हारी बेटी के गुलाम उस वक्त बनेंगे जब तुम हमें खरीद लोगे। आपकी फीस कितनी है जनाब? क्या आप हमारी बेटी के गुलाम बन जाएंगे? जी जनाब बन जाएंगे। क्या चार्जेस हैं आपके? मैं एसएलसी फेल हूं, 2 लाख में काम चल जाएगा। जी जनाब आपकी? मैं एमए पास हूं, 10 लाख रुपए चाहिए। मैं एमबीबीएस डॉक्टर हूं, मुझे मारुति कार चाहिए, 25 लाख कैश चाहिए। अलग अलग लिस्ट बने हुए हैं आज के जमाने में इन मॉडर्न फकीरों के। आप गांव में चले जाएं, देहातों में चले जाएं, वहां पे आपको एक फकीर मिलेगा। वो अल्लाह के नाम पे मांगेगा कि अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। आप उस फकीर को अगर 2 रुपये निकाल कर के दे दोगे तो वो खुश खुश दुआएं देकर के चला जाएगा। लेकिन अगर आप बेंगलोर के एमजी रोड में, दिल्ली के चांदनी चौक में, मुंबई के पॉश एरिया, मद्रास में, कलकत्ता में, किसी दीगर बड़े शहरों में अगर आप चले जाएं तो वहां पे आपको एक फकीर मिलेगा शूट बूट टाई लगा करके। वो अंग्रेजी में बोलेगा, प्लीज हेल्प मी सर, प्लीज गिव मी सर। अगर आप उसे 5 रुपया दोगे तो 5 रुपया लेगा और उल्टा आपकी तरफ देखेगा, कहेगा कहीं पहले जमाने में खुद तो फकीर नहीं था। कहा क्यों? कहा भीखते थे और शर्म नहीं आती, आज इस महंगाई के जमाने में 5 रुपया देते हो। तो वो देहातों का फकीर है जो 2 रुपये में मान जा रहा है, ये शहरों का फकीर है जो जिसे 10 रुपया देना पड़ेगा, या आज का मॉडर्न फकीर है जो निकाह के नाम पे, जहेज के नाम पे भीख मांग रहा है। और वो शहरों का फकीर, वो देहातों का फकीर डायरेक्ट भीख मांगता है। मगर ये आज के मॉडर्न फकीर हैं, ये जरा वीआईपी फकीर हैं, ये डायरेक्ट भीख में नहीं मांगते, बल्कि भीख मांगने के लिए भी इन्होंने बीच में ब्रोकर रखा है, दलाल रखा है। हम तुम्हें इतनी भीख दिलवाएंगे, हमें इतनी कमीशन चाहिए। भीख मांगने वाले और भीख का कमीशन खाने वाले लानत हो तुम्हारी जिंदगी पर। किसी गरीब की बेटी को रुला करके खाने से बेहतर है कि तुम मस्जिद के दरवाजे पर बैठ जाओ, सुबह शाम तुम्हें भीख मिल जाया करेगी। मगर अल्लाह के वास्ते किसी गरीब के ऊपर जुल्म मत ढाओ, किसी गरीब के घर को मत उजाड़ो, किसी गरीब के घर को बर्बाद मत करो, किसी गरीब को एक कहनी पर मजबूर मत करो कि अगर उसके घर में जवान बेटी मौजूद है तो ये सोचता है कि मेरे घर में बेटी नहीं बल्कि जहन्नम का अजाम मुसल्लत कर दिया गया है। वो जहां जहां जाता है बगैर इन रस्मों रिवाज के, बगैर जहेज के, कोई सुनने वाला नहीं होता। नौजवानों, तुम्हारी मां ने तुम्हें जन्म दिया है इंसान की औलाद समझ करके। अगर तुम्हारी मां यह समझती कि मेरे पेट से इंसान नहीं बल्कि किसी जानवर ने जन्म लिया है, किसी बंदर ने जन्म लिया है, तो खुदा की कसम वो तुम्हें फेंक देती और इंसानों की इस गुल में तुम्हारा दाखला नहीं होता। तुम्हारी मां ने तुम्हें इंसान समझा, तुम्हारे बाप ने तुम्हें इंसान समझा, तुम्हारे प्राइमरी स्कूल के टीचरों ने तुम्हें इंसान समझा, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसरों ने तुम्हें इंसान समझ करके तुम्हारे ऊपर मेहनत की। बचपन से लेकर के जवानी तक तुम्हें इंसान समझा जाता रहा। मगर जब तुम्हारे निकाह का वक्त आया तो तुमने पहली बार यह साबित कर दिया कि यह बचपन से लेकर के जवानी तक जो मुझे इंसान समझा जाता रहा, ये लोगों ने गलत समझा था। दरअसल मैं एक इंसान की शक्ल में एक भिखारी हूं, एक दरिंदा हूं, एक भेड़िया हूं, जो निकाह के वक्त में हम घरों में आग लगा देते हैं। और वो गरीब जो अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में देता है, तुम्हें अपना दामाद बनाता है, अपनी बेटी को तुम्हारे हवाले करता है, अगर वो ये जानता कि तुम इंसान नहीं बल्कि दरिंदे हो तो कभी वो अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में नहीं देता। मगर वो ये जानता है कि तुम्हारे सीने के अंदर एक दिल धड़क रहा है, तुम्हें इंसान की औलाद समझता है, इस वजह से वो तुम्हें अपनी बेटी का देता है कि शायद तुम इंसानियत का एहतराम कर सकोगे, शायद तुम इंसानियत के धड़कते हुए दिल की धड़कनों को समझ सकोगे, शायद तुम एक बूढ़े मां बाप की तड़फ को समझ सकोगे, इसलिए वो तुम्हें अपनी बेटी तुम्हारे हवाले करता है। मगर तुम हो तो उस मासूम और गरीब लड़की पर जुल्म, जबर और तशद्दुद के पहाड़ तोड़ते हो।
उसको ये कहते हैं कि जा करके अपने गरीब मां बाप से कि घर को लूट करके मेरे घर को बसाओ, अपने मां बाप की कमाई से मुझ नौजवान के सर पर ताज पहनाओ। तो पहली बार मेरे दोस्तों, पहली बार इंसानियत को एहसास होता है कि इंसानियत के नाम पे कोई दरिंदा था जिसके हाथ में एक मासूम और गरीब लड़की का हाथ दे दिया गया। अपनों के सितम हमसे बताए नहीं जाते, अपनों के सितम हमसे बताए नहीं जाते, ये हादसे तो वो हैं जो सुनाए नहीं जाते। जनाब मीर तकी मीर जो एक बहुत बड़े शायर थे, उन्होंने जब अपनी बेटी की शादी की तो अपने दामाद को तमाम चीजें, तमाम सामान जो है जहेज में दिए, लेकिन जब जहेज कम पड़ गए तो मीर तकी मीर जिस घर में रहते थे उस घर को भी उन्होंने बेच दिया और उसकी कीमत को अपने दामाद के हवाले कर दिया। बेटी की रुख्सती का जब वक्त आया तो बाप ने बेटी को गले लगाया और बेटी के कान में कहा कि ऐ बेटी, जिस घर से तुम जा रही हो दोबारा इस घर में मत आना, क्योंकि मैंने तुम्हारे सामाने जहेज के साथ साथ इस घर को भी मैंने खत्म कर दिया है, इस घर को भी मैंने बेच दिया है। अब तुम्हारे बूढ़े मां बाप किसी किराए के मकान में रह लेंगे। बेटी तड़पती है, रोती है, मजबूर है, ससुराल जाती है। चंद दिनों के बाद उसके जालिम ससुराल वालों ने उसको यह खबर आती है कि उसके जालिम ससुराल वालों ने उसका कत्ल कर दिया। मीर तकी मीर बेटी के जनाजे पर हाजिर होते हैं और जाकर के एक शेर पढ़ते हैं। अब आया याद ऐ आरा में जा इस नामुरादी में, अब आया याद ऐ आरा में जा इस नामुरादी में, कफन देना तुझे भूले थे सामान्य शादी में। सब कुछ दे दिया था तुम्हारे निकाह के जहेज में, दो गज कफन के टुकड़े भी दे दिए होते तो क्या फर्क पड़ जाता, क्या बिगड़ जाता। आज हजारों लड़कियां जिंदा जलाई जा रही हैं, वो जलती हुई लड़कियां माशरे को पैगाम देती हुई जा रही हैं कि मैं जल रही हूं, मैं मर रही हूं, मैं जा रही हूं। तुम अपनी बहन बेटियों की हिफाजत कर लेना, मुझे तुम न बचा सके मगर मेरे जाने के बाद तुम अपनी बहन बेटियों की हिफाजत कर लेना। आग लग चुकी है, चिंगारी से शोला बन चुकी है। आज पूरे हिंदुस्तान नहीं बल्कि पूरे बर्र सगीर में, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, आप जायजा लेकर के देखें, हर जगह इन तमाम रसूमात के बगैर शादी नहीं हो सकती। इस्लाम ने शादी को इतना आसान बनाया, अगर कोई आदमी शादी करना चाहे मिनटों में कर सकता है, मिनटों में। और अगर कोई आदमी जिना करना चाहे तो इस्लाम ने उसकी ऐसी दर्दनाक, अजियतनाक, करबनाक, खौफनाक, सख्त और इबरतनाक सजा मुकर्रर की है कि अगर एक जानी को सरेआम सजा दे दी जाए तो उस सजा को देख करके दुनिया कांप उठेगी और फिर किसी दूसरे नौजवान को, किसी दूसरे इंसान को जिना करने का तसव्वुर तक नहीं होगा। लेकिन आज, आज हमारे माशरे में, आज हमारे समाज में उल्टा हो गया है, निकाह मुश्किल हो गया है, जिना आसान हो गया है। आदमी जिना करना चाहे, किसी औरत की इज्जत और आबरू से खिलवाड़ करना चाहे, बहुत आसान काम है। फोन करे, व्हाट्सएप पर मैसेज भेजे, वो लड़की मार्केट के बहाने, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बहाने, तालीम के बहाने घर से निकलती है, होटलों में जाती है, पार्कों में जाती है और वहां जाकर के अपनी ख्वाहिशात को पूरा करती है। लेकिन अगर कोई शादी करना चाहे, बहुत मुश्किल काम है। शादी इतनी आसानी से नहीं हो सकती, जब तक मंगनी नहीं होगी, उसमें लाखों रुपए खर्च नहीं होंगे, जब तक तारीख फिक्स नहीं होगी, हल्दी और मेहंदी की रस्में नहीं होंगी, जब तक जहेज के सामान रेडी और तैयार नहीं होंगे, तब तक शादी नहीं हो सकती। इन रस्मों रिवाज के तौर तरीकों को खत्म करने की जरूरत है। अगर हमारे मर्द हजरात अगर बिलफर्ज इन रस्मों रिवाज के तौर तरीकों को खत्म करना चाहें तो अल्लाह रहम फरमाए हमारे घर की औरतों पर। सारे दुनिया के मर्द एक तरफ, औरतों की हठधर्मी एक तरफ। हिमालय पहाड़ में जलजला आ सकता है,
आसमान हिल सकता है मगर ये औरत अपनी जगह से नहीं हिल सकती, नहीं टल सकती। वो बोलती है कि जो मैं चाहूंगी वो होगा जो रसूल ने चाहा, हमारे घर में कभी नहीं। उस औरत से कहो कि तू भी तो किसी की बेटी है, आज अगर ये जुल्म तुम्हारे ऊपर होता तो बता कि तेरे मां बाप के ऊपर क्या गुजरता। आज तू औरत होकर के दूसरे की बेटी को सता रही है, आज तू औरत होकर के दूसरे की बहन पर जुल्म ढा रही है, कल तेरी बेटियां गैरों के घर यहां गई और ये जुल्म तेरी बेटी के ऊपर हुआ तो बता कि तेरे दिल पर क्या गुजरेगी, तेरे जिगर पर गमो आलम के कैसे मातम छाएंगे। आज हर इंसान को अपने अपने इस वाक्य को सोचना चाहिए। आज रस्म और रिवाज के तरीके, दावत के तरीके, शहाना जोड़े जब तक नहीं होंगे निकाह नहीं होगा। मालदारों के चोचले कि जिनके घर में हराम से कमाई गई दौलत है, जब अपनी बेटी का निकाह करते हैं, शादी करते हैं, तो अपने उस हराम की कमाई से इंसानियत का, शराफत का, गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं और मुआशरे को, गरीब लोगों को पैगाम देते हैं कि शादी आसान नहीं है, शादी करने के लिए इन सारी रस्मों से गुजरना होगा। आज मुसलमानों की बेटियां गैरों के साथ भाग रही हैं, क्यों नहीं भागेंगी? अरे शर्म करो, हया करो, तुम्हारे जुल्म ने, तुम्हारे जबर ने, तुम्हारे तशद्दुद ने, तुम्हारे रस्म और रिवाज के तौर तरीकों ने उन्हें मजबूर किया भागने के, भागने पर। आज हमने मजबूर किया है शादी के इतना मुश्किल बना करके। लिहाजा ऐ लोगों, अभी वक्त है, अभी इस आग को अपने माशरे और समाज से खत्म करने की जरूरत है, उसको बुझाने की जरूरत है, वरना आगे चल करके आप देखें रोजाना अखबार आप पढ़ें, गौर करें, हजारों लड़कियों का मर्डर किया जाता है, उनके जालिम ससुराल वाले उन पर किस तरह की जुल्म, पेट्रोल छिड़क करके आग लगा देते हैं, फांसी लगा देते हैं और फिर अंजाम आपके सामने। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मेरी दुआ है, हमारी अगली मुलाकात इंशाल्लाह इसी मौजू पर होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन रस्म और रिवाज को अपने समाज से, अपने मुआशरे से उखाड़ फेंकने की तौफीक अदा फरमा, और अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अदा फरमा। अकूल कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।